हाय गाइस, वेलकम टू अनुजा सुप्रिया चैनल। आज मैं आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही अफोर्डेबल हेयर कंडीशनर का रिव्यू करने के लिए जा रही हूँ। हम जब बालों में शैम्पू करते हैं तो शैम्पू में मौजूद सल्फेट की वजह से हमारे हेयर्स जो है धीरे धीरे वो ड्राई होने लगते हैं। तो एक ज़रूरी हो जाता है कि हम शैम्पू करने के बाद एक अच्छा सा कोई कंडीशनर यूज़ करें जो कि हमारे बालों को नरिश करे और एकदम सॉफ्ट रखे। और साथ ही साथ हमें ये भी सोचना पड़ता है कि वो हमारे बजट में हो, अफोर्डेबल हो, तभी हम उसे लंबे टाइम तक यूज़ कर पाएंगे। को बहुत कॉस्टली प्रोडक्ट होने से हमें सोचना पड़ता है कि नहीं, इतना कॉस्टली हम यूज़ करें या नहीं। तो एक बहुत ही बढ़िया कंडीशनर जो क्वालिटी में भी बहुत अच्छा है और जो हमारे काफ़ी बजट में भी है, अफोर्डेबल भी है। तो मैं ऐसे एक कंडीशनर का रिव्यू आज करने जा रही हूँ। तो वो कंडीशनर है, आप सभी लोग जानते ही होंगे, पतंजलि। तो पतंजलि का जो ये कंडीशनर है, इन्होंने नया निकाला है प्रोटीन कंडीशनर, और ये बहुत ही अच्छा कंडीशनर है। और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इसे यूज़ करने से क्या फ़ायदा होता है। पहले आप इसकी पैकेजिंग देखें। पैकेजिंग जो है इसकी एक प्लास्टिक की एक बोतल में है, एक प्लास्टिक के ट्यूब में है। और ये जो है काफ़ी ट्रेवल फ्रेंडली भी है, प्लास्टिक के ट्यूब में है तो ये गिर के टूटेगी नहीं। एंड एक कैप से जो है, ये कैप से कवर किया हुआ है। ये इस तरह से बंद होता है और यहाँ से हम ऐसे निकाल सकते हैं। तो ये सेफ है, ये कहीं से लीक नहीं होगा। एंड कहीं पर भी हम इसको ट्रेवल कर रहे हैं तो हम इसको ले जा सकते हैं, ले आ सकते हैं। तो इसका प्लस पॉइंट है कि ये ट्रेवल फ्रेंडली भी है। एंड इसका टेक्सचर मैं आपको दिखाती हूँ। इसका टेक्सचर जो है ये काफ़ी क्रीमी टेक्सचर है। ये जैसा आप देख रहे हैं, ये काफ़ी क्रीमी टेक्सचर है। एंड इसका स्मेल, गुड स्मेल है, इसकी अच्छी स्मेल है। तो ये बहुत ही अच्छा, बहुत क्रीमी क्रीमी है ये, बहुत ही अच्छा कंडीशनर है ये। अब है कि इसमें इंग्रेडिएंट्स क्या क्या हैं। इसके अंदर इन्होंने लिया है मिल्क प्रोटीन है। प्रोटीन आप सभी जानते हैं कि हमारे हेयर के टिश्यू के ग्रोथ के लिए जो है प्रोटीन बहुत ही ज़रूरी है। अगर हमारे बॉडी में भी प्रोटीन की कमी हो तो हमारे हेयर लॉस होने लगते हैं। तो प्रोटीन हमारे हेयर के टिश्यू को स्ट्रेंथ देने के लिए ज़रूरी है, काफ़ी ज़रूरी होते हैं। तो इन्होंने मिल्क प्रोटीन का यूज़ किया है इसमें, जो कि काफ़ी अच्छा है, हमारे बालों को वो स्ट्रेंथ प्रदान करता है एंड काफ़ी शाइनी बनाता है, स्मूथ बनाता है। तो उन्होंने वो इस्तेमाल किया है इसमें। एंड दूसरा है आलमंड ऑयल। इन्होंने इसमें आलमंड ऑयल दिया। तो आलमंड ऑयल जो है, इसमें सभी तरह के हेल्दी इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं, जैसे ओमेगा 3 फैटी एसिड, फास्फोलिपिड्स, विटामिन ई एंड मैग्नीशियम। आलमंड ऑयल बालों को बहुत अच्छे से नरिश भी करता है एंड स्ट्रेंथ देता है, हमारे बालों को काफ़ी स्ट्रेंथ देता है। और हेयर लॉस और हेयर डैमेज जो होता है उसको ये ठीक करता है और हमारे बालों में जो है सिल्कीनेस एंड शाइन लाता है। एंड दूसरा इन्होंने इंग्रेडिएंट इसमें मेंशन किया है एलोवेरा जूस। एलोवेरा जूस से भी आप लोग सभी जानते हैं कि इसके बहुत सारे फायदे हमारे हेयर्स पे भी और हमारे स्किन पे भी ये काफ़ी फायदेमंद होते हैं। तो ये हमारे बालों के लिए एक बहुत ही अच्छा कंडीशनर है और ये हमारे हेयर को स्मूथ करता है और शाइनी बढ़ाता है। और एलोवेरा जूस जो है वो हमारे हेयर के ग्रोथ को बढ़ाता भी है। एंड तीसरा इन्होंने दिया है व्हीट जर्म ऑयल। ये ऑयल जो है ये भी काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, इंग्रेडिएंट है जो हमारे हेयर के लिए जो है बहुत ही अच्छा है। वो हमारे हेयर के ड्राइनेस को कम करता है और बालों में सॉफ्टनेस और मॉइस्चर को बढ़ाता है। और चौथा इंग्रेडिएंट है, इन्होंने दिया है भृंगराज। भृंगराज जो है हमारे बहुत टाइम से हमारे आयुर्वेद में जो है उसका बहुत यूज़ किया जाता है। बहुत सारे आयुर्वेदिक मेडिसिन और हेयर के लिए और भी बहुत सारी चीज़ों के लिए वो यूज़ किया जाता है। तो इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये जो है हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, जिससे कि हमारे हेयर का बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ होता है। और ये जो है एक्यूट हेयर लॉस जो है उसको भी प्रिवेंट करता है। तो ये इन्होंने सारे इंग्रेडिएंट्स ऐसे ही डाले हैं जो हम हमारे बालों को स्मूथ करते हैं, कंडीशन करते हैं। तो ये कुल मिलाकर ये जो है कि बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट इन्होंने बनाया है। सारी ऐसी ऐसी इंग्रेडिएंट्स इसमें मिक्स किया गया है जिससे कि हमारे बालों का टेक्सचर बहुत ही अच्छा हो जाता है, बहुत ही स्मूथ हो जाता है। तो इसके बाद हम देखते हैं कि इसे इस्तेमाल कैसे करना है। तो इसे इस्तेमाल करने के लिए हमें अपने हेयर को किसी भी शैम्पू से, जो शैम्पू आप यूज़ कर रहे हैं उससे आप शैम्पू यूज़ करके हेयर वॉश कर लें। एंड आप
थोड़ा टॉवेल ड्राई कर लें हेयर को, और उसके बाद टॉवेल ड्राई करने के बाद में आप थोड़ा एक इस क्वांटिटी में आप हाथों पे कंडीशनर लें, एंड कंडीशनर को हाथों में, दोनों हाथों में ऐसे लगा के, और हमारे जो बाल हैं उसके लेंथ में लगाना है। हमेशा कंडीशनर जो है उसे हमें अपने लेंथ में इस तरीके से लगाना है, हमें उसके स्कैल्प पे नहीं लगाना है। स्कैल्प पे लग जाने के बाद अगर वो ठीक से नहीं निकलेगा तो हमारे हेयर के ग्रोथ को वो काफ़ी कम कर दे सकता है, मुश्किल आ सकती है। तो आप स्कैल्प में बिल्कुल ना लगाएं, अपने आप लेंथ में ऐसे ऐसे लगाएं, और उससे 3-4 मिनट तक एज इट इज रहने दें। उसके बाद आप फिर से ठंडे पानी से वॉश कर लें, और आप अच्छे से जब वॉश कर रहे हो तो आप अपने स्कैल्प में भी उंगलियां डाल के, और अच्छे से अगर आप थोड़ा भी लगा है तो उसे वॉश कर दें, क्योंकि स्कैल्प में कंडीशनर नहीं रहना चाहिए। वॉश करने के बाद आप अपने हेयर को टॉवल से सुखा सकते हैं या हेयर ड्रायर से सुखा सकते हैं। आप बाल को सुखा लीजिए, और तुरंत ही आपको बहुत पता चलेगा डिफरेंस, कि आपके जो हेयर ड्राई हो रहे थे वो काफ़ी आपके स्मूथ फील होंगे। आपको हाथ डालने से फील होगा कि नहीं, बाल काफ़ी स्मूथ हो रहे हैं। और आप थोड़ा एक बार में बहुत ज़्यादा फायदा तो नहीं होगा, लेकिन आप रेगुलर यूज़ करते रहें तो आपके बालों की जो क्वालिटी है काफ़ी हद तक वो सुधर जाएगी। अब ये कि इसको आप कैसे ले सकते हैं, कहाँ से ले सकते हैं, तो आप पतंजलि स्टोर, अभी आजकल तो बहुत ही जगह खुल गए हैं, तो आप पतंजलि स्टोर में ले सकते हैं। नहीं तो ये बिग बाज़ार में भी अवेलेबल है, आप वहाँ से भी ले सकते हैं। और नहीं तो ऑनलाइन, अगर आपको कहीं जाना नहीं है, आपको घर बैठे ही प्रोडक्ट चाहिए, तो आजकल ऑनलाइन भी सारी फैसिलिटीज़ दे रहे हैं कि आपको घर में डिलीवरी देंगे, तो आप ऑनलाइन घर में भी मंगा सकते हैं। ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा है, मैंने इसे खुद अपने हेयर्स पे यूज़ किया है और ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, इसीलिए मैं इसका रिव्यू कर रही हूँ और आप लोगों को भी रिकमेंड करूंगी कि आप इसे यूज़ करें। बहुत अच्छा प्रोडक्ट तो ये है ही है, और साथ में आपके पॉकेट के लिए भी ये बहुत अच्छा है, बहुत बजट फ्रेंडली है। और बस मात्र ये 60 रुपीज़ का आ रहा है, बहुत ही प्राइस इसका बहुत ही कम है। 100 ग्राम की ये ट्यूब है एंड ये 60 रुपीज़ में आ रही है, तो ये काफ़ी आपके पॉकेट के लिए भी फ्रेंडली है, ट्रेवल के लिए भी फ्रेंडली है, आपके हेयर्स के लिए भी फ्रेंडली है। तो और क्या चाहिए हमें, इतने कम बजट में अगर हमारे हेयर्स को ये अच्छा इफेक्ट दे रहा है, अच्छा रिजल्ट दे रहा है, तो देर किस बात की है, आप खरीदिए ये प्रोडक्ट एंड आप यूज़ कीजिए और आप मुझे कमेंट कीजिए, बताइए कि आप लोगों को भी फ़ायदा हो रहा है या नहीं। मैं जो रिव्यू कर रही हूँ उससे आप लोगों को कुछ फ़ायदा हो रहा है या कुछ जो है आप उसे ले पा रहे हैं उस हिसाब से, या फिर अपने कमेंट दीजिए कि आपके हेयर्स पे या स्किन पे जिन जिन प्रोडक्ट के भी मैंने रिव्यूज़ दिए हैं आपके ऊपर कैसा इफेक्ट है। हो सकता है कि ये मेरा व्यू है, आपका व्यू अलग हो सकता है, तो आप अपने व्यूज़ दीजिए ताकि मुझे पता चले कि आप लोग इसे यूज़ कर रहे हैं और भी प्रोडक्ट, और आपके ऊपर ये कैसा इफेक्ट जा रहा है, तो मुझे भी पता चले कि ये कैसे प्रोडक्ट हैं आपके लिए भी। और आपके कमेंट मेरे लिए काफ़ी मायने रखते हैं, तो आप कमेंट करें और आप कैसे वीडियोज़ देखना चाहते हैं ये भी बताएं। और अगर आप नए व्यूअर हैं, आज मेरे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड अगर आप पुराने व्यूअर हैं तो आप लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करें। और मैं आप फिर मिलती हूँ आपके साथ में नेक्स्ट किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।